आर्माडिलो, धरती का चलता फिरता टैंक। सोचिए, ऐसा जानवर जो खतरा आते ही खुद को गोल बॉल बना लेता है। दुश्मन सोचते रह जाते हैं, ये जानवर है या क्रिकेट की गेंद। इसका कवच इतना मजबूत होता है कि बड़े से बड़ा शिकारी भी परेशान हो जाता है। आर्माडिलो जमीन के नीचे सुरंगें बनाने में माहिर होता है और ज्यादातर समय वहीं रहता है। ऊपर से इसकी सूंघने की ताकत इंसानों से 100 गुना ज्यादा है। मतलब अगर पास में कीड़े भी हों तो इसे तुरंत पता चल जाता है। सच मानिए, छोटा है पर कमाल का है हमारा आर्माडिलो, नेचर का असली बॉडीगार्ड।